दोस्तों, आज तक आप लोगों ने रोहित भाई को ट्रैक्टर या बाइक से स्टंट करते हुए देखा होगा, लेकिन आज मैं आपको रोहित भाई का एक ऐसा स्टंट दिखाता हूं जो ना तो ट्रैक्टर स्टंट है और ना ही बाइक स्टंट। लेकिन वो वीडियो देखने से पहले आज भी जो भाई नीशू भाई को मिस करते हैं, इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो पेश है आपके सामने रोहित भाई का साइकिल स्टंट। आपको रोहित भाई का ये साइकिल स्टंट कैसा लगा, कमेंट करके जरूर बताना।